अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं एएम टेक्निकल वर्ल्ड। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि एक स्प्लिट एसी की मास्टर सर्विस कैसे की जाती है। दोस्तों हमारे सामने एक ये यूनिट रखा हुआ है गिरी का और ये हमने मुकम्मल तौर पर ओपन कर दिया है और इसकी हम आज सर्विस करके दिखाएंगे आपको कि एक एसी की मास्टर सर्विस कैसे की जाती है। ये स्प्लिट को आप देख सकते हैं कि कैसा गंदा हो रहा है, ये देखें ये मुकम्मल तौर से गंदा हो रहा है। इसकी इंशाल्लाह हम इसकी भी सर्विस करेंगे और फिर सर्विस करने के बाद इसकी हम आपको मुकम्मल लुक दिखाएंगे कि ये कैसे साफ़ हो जाता है। ये देखिए इसका ब्लोअर है बिल्कुल गंदा हो रहा है। ये इसका कूलिंग कॉइल है, ये देखिए ये भी गंदा हो रहा है। तो इंशाल्लाह ये मुकम्मल तौर पर हम इसकी सर्विस करेंगे और सर्विस की वीडियो भी आपको दिखाएंगे और सर्विस करने के बाद की वीडियो उसकी सफाई वो भी हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास एक कार्चर मशीन है जो कि इसी के ज़रिए हम अपने एसी की सर्विस करेंगे। तो सबसे पहले हम अपने एसी के बेस की सर्विस करेंगे। ये आप देख सकते हैं कितना गंदा हो रहा है। तो चलें शुरू करते हैं इसकी सर्विस।
और अब आप ये देख सकते हैं कि सर्विस करने के बाद ये कितना साफ़ सुथरा हो चुका है। ये देखें, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया है। ये देखें, आप देख सकते हैं ये। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। शुक्रिया।